बहुत बहुत धन्यवाद। तारीख है 19 अक्टूबर 2023, समय हो गया है 06:52 PM। देखिए मरियम नवाज जी, पिछली बार जो मैंने गाने ऑक्शन किए, मुझे आज पता लगा आपको बहुत बुरा लगा कि यार इसने ऑक्शन क्यों कर दिए गाने इंटरनेशनल लेवल पे, मुझे बोलता मैं इसको जो चाहिए देती। क्या देते? पैसे ही तो देते भाई, पैसे ही तो देते ना, तो बस पैसे के लिए मैंने ऑक्शन कर दिया। और आज फिर मैंने ऑक्शन कर दिया संपूर्ण अफ्रीका सॉन्ग, तो व्हाट्स रॉन्ग? और पिछली बार के पैसे के मामले में जब आपने दिमाग लगाया कि इसने कैसे बनाए ये, वो तो आपको पेटेंट वालों ने जवाब दे दिया ना, बात ख़त्म है, बात ख़त्म है। व्हाट इज़ योर प्रॉब्लम मैडम? व्हाई आर यू शाउटिंग ऑन मी? नो, हु आस्क यू टू बी माय कस्टोडियन? व्हाट एवर वॉज इंटरव्यू, दैट वॉज अ टेस्ट। एज यू आर सेंडिंग अ टेस्ट ऑन मी, दैट आई सेंड इट अ टेस्ट ऑन यू ऑल्सो। आई कीप ऑल राइट्स रिजर्व विद मी, very simply, because I'm not a Muslim and I don't want to be inside Islam. Very simply, I own my rights, I own my songs, I own my videos. None other than person can force me to sell video here in India because of any stupid reason. That was a tester. As you all sending a tester on me, I'm the same person, I'm sending a tester on you also. It was not a good for me to hear, and it was not a bad for me to hear. Whatever you said, you feel very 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 awkward when I auctioned my videos. 492 songs. After that, you all decide to delete my songs. You face the consequences, because already 3 to 4 days before I auctioned my videos and all songs, and today the same I did. If the Indian Army is saying before you, if you want to go anywhere, you must have to surrender a video, shame on the Indian Army, shame on the Indian Army. If Indian Army and any other persons, like anyone in my relation and anyone is saying just 2 or 3 lakh rupees is required, we are ready to give him, and silently in a hidden voice, in a secret voice, they are saying surrender your videos. Why should I surrender my videos to you? Whatever is inside the video, that is all my. And if you all are the subject in the videos, go in the Philip auction, take the money, whatever is belongs to you. That I never invited you all to be part of in discussion with me in the videos. If you are saying that you all are the part and the hero and heroine and actor and actress in the video, these all are the subject of the talk was happening inside the video, then why should I pay even a 1 rupees from my auction videos to you? Why madam, why? Simply, and I am posing you all photo, I am posing your all photographs in front of public, that this is the lady who is a cheater in the way of songs. I'm telling the people, this is the lady, this is not a Congress symbol, this is the lady Maryam Nawaz Sharif in the videos is a cannibalist. It's a hidden investigation to you. Don't try to teach me that you are very much smart. I'm giving everything inside the videos. Everyone knows it. Why these songs all are that much costly in auction? That cannibalist of Baradari is a story of what is happening inside the Pakistan, inside the Baradari. Baradari is the world's worst place to live, because there is open cannibalism. Rape, cannibalism, and that is a no man's land area. So you must consider this like this. Why should I pay even a 1 rupees to you? Why should I pay a Rabi Pizra even a 1 rupees to you if I uploaded a photograph in my videos? Why should I? Because you all are the criminals, and you all are the running from the Interpol now. Face the consequences, madam. Face the consequences. You know what is the meaning of love? Now I'm asking to you, what is the meaning of love? You know what is it?
यू नो व्हाट इज इट, यू नो व्हाट इज इट, कैनिबलिज्म इन योर लैंग्वेज, इट्स अ हनी ट्रैप. टेल मी, टेल मी, if you are posing yourself as a Pakistani national and your nationalism is a totally belongs to the Pakistan, I'm an Indian, I'm a Hindustani, I'm a Bharatiya, I belongs to my nation, my money is my, your money is yours, what's wrong in it? Now you are asking a copy, now you are asking a what do you call a celebrity charges. I'm using your photograph inside my video. I'm telling the entire world this lady is a cannibalist. And openly, I'm giving the each and every information inside my videos. What's wrong in it? What's wrong in it? What is Maryam Nawaz Sharif? I'm giving the each and every information to everyone. What is Nawaz Sharif? Who is Karakoram? And who is Narendra Damodar Das Modi? What's problem? What is the problem inside the Indian Army? I'm giving the exact report. This is the reality. This is the reality. बेटिया एक काम कर दो, वो मैं पौधा लेके आऊँ, लेके आओ तो मैं दिखाता हूँ. बेटिया लेके लइयो जरा बेटा. नो जस्ट अ मोमेंट. नाउ द पर्सन इन द नेम ऑफ हडसन, यू आर सेंडिंग अ पर्सन ऑफ द ISI एंड नाउ आस्किंग मी दैट दिस दैट लैंड इज बिलोंग्स टू यू. चलिए इस वीडियोस की कीमत मैं दिखा देता हूँ. एक पौधा है, बड़ा सुंदर है ये शायद आपने देखा ना, जो जंगल में होता है और तुलसी का जैसा ही ये पौधा है. ये देखो, वो ये है, ये देखो, ये मैं लेके आया. इसकी स्मेल जो है ना, बड़ी गजब है. ध्यान से देखो, ये वो पौधा मैं लेके आया आज. इसके चक्कर में वहाँ इतने लग गए. मैं अपने आरोग्य मंत्र चला करके पौधे उगा रहा हूँ, आपको ज़्यादा दिक्कत हो गई है. मैं वहाँ जाता हूँ, पेड़ पौधों का ध्यान रखता हूँ, ज़्यादा दिक्कत हो रही है आपको, हैं पाकिस्तानियों को. वो रहते हैं वहाँ, यहाँ आकर के अपनी ऐसी तैसी करा रहे हैं. बोलो, ये तुलसी का एक नया पौधा नहीं है, हैं? हाथ लगा के देखना वहां पे, कह रहे कि मरियम नवाज. मैं बता दूं असली बात, बेटे रखना इसको उधर पानी में रखो, लगाएंगे इसको. एक मिनट से पत्ता दे तोड़ के. इसकी खासियत पता है कि इस तुलसी के पौधे की, पता नहीं कौन सी तुलसी, आई डोंट नो नेम, बट इसकी ना खुशबू जो है ना स्टार्टिंग में नींबू के जैसी आती है. वह है बड़ी जबरदस्त. पदाने में तो बहुत दूर अंदर जा करके देखा, पहले छोटे छोटे, अब तो बहुत सारे हो गए. मैंने छीटे मैडम बीज, वो सूखे बीज ना पौधों में से निकाल निकाल के ऐसे फेंकता जाता था मैं रोज. आज से कर रहा हूँ ये काम, मैं आज से कर रहा हूँ. हॉर्टिकल्चर वालों ने मेरे को मैसेज भेज दिया, मंडल तेरे लिए हम पैसे संभाल के रख देंगे. इन्हें ज़्यादा दिक्कत हो रही है, मारे नवाज को ज़्यादा दिक्कत हो रही है. मेरी फोटोग्राफ से हैं बिकनी में, मेरी फोटोग्राफ से, पाकिस्तानी की फोटोग्राफ से, मुझे क्या लेने देना. हवाई जहाज लेकर के भारत पे हमला करने आने वाली महिला से मैं दोस्ती करूँगा? उधर जाओ, उधर काम कर कुछ और. वाह भाई वाह. भारत के अंदर नरेंद्र दामोदर दास मोदी का मैसेज है, चौड़े में बोल रहा हूँ. है तो मेरी गर्मान पकड़ के दिखाइयो, फिर बताता हूँ तुझे. कह रहे कहीं दुकान भी लगाए ना, जाके इसकी दुकान उठा के फेंक दिया. MCD और BJP की सारी असेट यहाँ लगा रखी है. भीख मांगने की नौबत आ गई इसकी. भीख अरुण कुमार के नाम से वही अरफा खानम के वहाँ इंटरव्यू दिया ना, तब जा करके उसको 3,000 रुपये मिले थे. मोदी को भीख मांग रहा था, भीख अरफा खानम ने दिए थे पैसे, फिर भी अरफा खानम ने जो है उसको 1.5 लाख रुपये दे दिए और उसी को मारने के लिए चला गया. अरफा खानम ने अरुण कुमार के नाम से इंटरव्यू में कहा, सर कोई बात नहीं सर, ऐसे पैसे नहीं दे सकते. अरुण कुमार के नाम से मोदी ने इंटरव्यू दिया था, तब 1.5 लाख रुपए दिया था अरफा खानम ने. हाथ जोड़ लो उसके हाथ अरफा खानम के. क्या बात कर रहा मोदी तू, इसी कह रहा हूँ इंडियन PM नरेंद्र दामोदर दास मोदी की. हाथ जोड़ उसके हाथ, समझ में आ गई. उसी को मारने चला गया, उसी को रेप करने चले गए उसके बंदे. धू तुम पे, ये असली वीडियो. बोल बात करके दिखा, इसलिए देखते हैं लोग मेरी वीडियोस. करे ये बताता है इनकी हकीकत, बिल्कुल वही हकीकत है. अरफा खानम ने उसको कह के था अपना भाई बाप गुरु बोल के बैठा है, सर कोई बात नहीं, एक आप किसी नाम से इंटरव्यू दे दो आप, बस एक टॉपिक पे
1.5 लाख रुपए दिया, पहले 3,000 रुपए दिया, फिर 1.5 लाख दिया, उसी को मारने पीटने चल दिया। यही हाल मरियम नवाज का है। जो मरियम नवाज के लिए अच्छा सोच ले, मरियम नवाज उसे ही मारने चल देगी, कहेगी टेस्टर है। बताऊं तेरा टेस्टर क्या है अभी, बताओ तेरे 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 बंदे का टेस्टर क्या है। वैसे सीधी सुधरी बात है, मेरे से कहा किसी ने, मेरे से पूछ लिया पाकिस्तानी मीडिया में, व्हाई आर यू टेकिंग दैट मच इंटरेस्ट एंड यू आर यू, पेपराजीज ने भी पूछा व्हाई आर यू टेकिंग दैट मच इंटरेस्ट, वी अब एक परफेक्ट इन्फॉर्मेशन दैट यू पेड 900 टन्स ऑफ गोल्ड टू सिक्योर मरियम नवाज शरीफ एंड यू पेड अ लोन्स इंटरेस्ट एंड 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 कंप्लीटेड अ लोन इंस्टॉलमेंट्स कंप्लीटली, व्हाई, हु सेड टू यू, वी हैव अ कंप्लीट इन्फॉर्मेशन, बोल दूं मुंह खोल के बोल दूं, किसी को पता था अमान अक्कानी क्या है, हाथ लगाए घूमते हैं पीछे, हाथ लगा करके अमान अक्कानी से लोन लेके बैठे हुए, अक्कानी भी पीछे लेके दौड़ रहा है उनके डंडा, और क्या कहते हैं आल सलीम भी, मैंने नहीं लिया मैडम, मैंने नहीं लिया किसी कंपनी से लोन वोन, चौड़े में घूमता हूँ, चौड़े में तो झापड़ दे दूंगा खींच के, मेरा नाम लिया तो मारूंगा अलग बेटा फड़ाफड़। मैंने नहीं लिया किसी कंपनी से लोन वोन, और अरमान मेरी कंपनी है, अरमान कॉम, अमान और गए मैडम कंपनी का नाम, और हकानी नहीं है वो, हकानी नेटवर्क है, अरमान कॉम मेरी कंपनी है या नहीं आपको क्या मतलब है। मैंने साबित किया मरियम नवाज के ना, हाँ भूखे मरने के दिन आ गए थे, वो ईबिक्स कैश में नौकरी करते हुए मैंने पकड़ ली, ले ये ले देख ले देख ना, 20,000 रुपये फिक्स मिल रहा, उस पर भी आना जाना कैब और सुबह जाती शाम गिनती, कहाँ कर रही है नौकरी ईविक्स कैश में, वजह बताना, इंटरपोल रेड कॉर्नर नोटिस में, इंटरपोल वालों की अरेस्ट पता कैसी होती है, नहीं पता तुम्हें, वो जेल में ही तो नहीं रखते इंटरपोल वाले, वो जेल में नहीं रखते, वो बड़ा अजीबोगरीब तरीका है उनका, अपनी कंपनी में नौकरी दिलवा देंगे वो, वहाँ नौकरी कर ले चल, अब पूरी एहतियात बरतते हैं। मुझे कह रही अमान अमान का लोन, अबे भैया अमान के लोन डिफॉल्टर है, लेकर लोन लेके भग गई है, कभी लंदन तो कभी यूएस तो कभी कहीं कभी कहीं लेके भग गई है, लॉयल्टी टेस्ट में फेल हुई, मैं फेल हुआ लॉयल्टी टेस्ट में, मेरे क्या लेना देना गवर्नमेंट बनी से, मैं मतलब ही नहीं रखता, मेरे को कई बार ऑफर हुआ, मैं कहता हूँ भाई मेरे को पैसा देना है सेंट्रल विजिलेंस पे चला जा, विजिलेंस वालों को दे दियो बात खत्म है, वहाँ से क्लियर होकर आ जाएगा पैसा मेरा है, ये वीडियोस का पैसा मेरा है, गानों का पैसा मेरा है, समझ में आवे ना, मुंह तोड़ दूंगा एक एक का, अरे हाथ लगाया पैसे को तो। ये तुलसी का पौधा ना, कभी जंगल की तरफ जाना देखना, बड़ा बहुत सुंदर पौधा है, इसके ऊपर जो वो निकलते हैं ना बीज वाला जो है, ये अच्छा खासा बड़ा और इतना बड़ा निकलता है, मैं तो वहाँ जा कर के इसको इसके वो निकाल के ना हाथ पे इसको रगड़ता हूँ, बड़ी अच्छी खुशबू आती है, बहुत तेज खुशबू है, नॉर्मल तुलसी से भी ज़्यादा तेज खुशबू है इसकी, और पूरे में जा करके ना सूखे बीज निकाल निकाल के चारों तरफ फेंकते रहता हूँ मैं, बारिश होती है उग जाते हैं पौधे, ये काम करता हूँ वहाँ जंगल में जाके दूर तक, काम का दिमाग लगा रही है। अब मैडम कह रही है मेरे को बहुत बुरा लगा यार, कोई बात थी है मेरे से पूछता, मैडम 10 ईयर टेस्टर आप लगा सकते हैं, मैं नहीं लगा सकता, तो क्या हो गया क्या हो गया, बुरा लग गया, ऐसे ही हूँ मैं, ऐसे ही हूँ मैं, सिंपल है, तेरा देश उधर है मेरा देश इधर है, मुझे क्या लेना देना, मैं अपनी दुनिया में मस्त जा रहा हूँ, बात खत्म है, मैं मुझे उनसे मतलब नहीं है, मेरी इन्फॉर्मेशन मेरा सब कुछ वीडियो में सारी रिकॉर्डिंग है, A to Z है, आज मैंने पौधा दिखा दिया पूरा, यहाँ पूरा मोहल्ला आसपास से गांव देहात सब जानते हैं कि मंडल वहाँ क्या करता है, एक बंदा कह रहा गांजा ढूंढता रहता है ये, एक गांजा ढूंढते फिर पागल वागल हो गया क्या यार। वो तो फिर बैठा के बताया उसको लड़कों ने, कह रहा है ये देख रहा है पौधा, कह रहा है इसको सूंघ के देखियो, कह रहा बड़ी तगड़ी खुशबू है इसकी, कह रहा है ये भाई ने ढूंढा ये पौधा, हमें तो पता भी नहीं था, पता नहीं कब से आते जाते हमारे माता पिता यहाँ पे, कह रहा पढ़ना है तो चुपचाप कॉपी लेके बैठ जाए, यहाँ टोकियो मत और लड़की छेड़ता हुआ मत मिल जाइए, तो मारेंगे बहुत बेटा,
करो चुपचाप, यहाँ ना दूर दूर बैठे रहते हैं बच्चे, और भाई को तंग मत करियो, ये काम है हमारे। तो बस बात खत्म है, इंटरनेट रिचार्ज करा के मैं वीडियो बना के जैसे मर्जी हो, आपको क्या लेना देना मैडम। और पाकिस्तान को, पाकिस्तान के ऊपर का फूल बरसाऊं मैं, हैं गालियां ही बढ़ेंगी पाकिस्तान को। तो क्या बात कर दी मैडम, क्या बात कर दी, जितनी मर्जी असेट लगा लियो, नेता नेता और नेतागिरी की, अपने भाई बाप की क्या घंटा फर्क नहीं पड़ता मेरे को, ठोक और दूंगा लालो को। समझ में आ गई, यहाँ नहीं चलते फालतू दिमाग उमाग, दिमाग लगा रखा है। हाँ मैडम जी, सीधी बात, जिसके बारे में भी नाम लिया है ना और जिसकी फोटो लगाई है, सबका इतिहास बताया हुआ है पूरा, वीडियोस में भी और ट्वीट्स भी है, बिल्कुल है। चाहे वो इवेंका ट्रंप हो, चाहे डोनाल्ड ट्रंप हो, चाहे रेहम खान हो, चाहे राबी फीसदा हो, समझ में आ गई ना, वर्ल्ड की जो है ना टॉप क्लास, जी हाँ 25,000 नहीं है मैडम, 2,500 टॉप क्लास, वर्ल्ड की जो टॉप क्लास सुपर मॉडल्स हैं, हकानी से लोन लेके भाग गई हैं, लोनर्स हैं हकानी की, लोन लेके भाग गई हैं। तो मैं क्या करूं, मैं क्या करूं, मैं तो बताऊंगा बताऊंगा, बिल्कुल बताऊंगा। जब हितेश के बारे में आप ये पूछने के तैयार हो, हितेश की वाइफ तो इधर ऐसे जाती है, बड़े ऐसे रहती है, 100 रुपये लेके बाजार जाएगी, छांट छांट के आलू खरीदती है, तुम्हारी भी तो ऐसी की तैसी, मैं तुम्हारी पोल मैं खोलता हूँ अभी, मैं बताता हूँ ना तुम्हारे बारे में, तुम लोग कौन हो, पैसा लेके भग गई है, बकवास कर रही है, घर परिवार वो अपना चला रही, पूरी इन्फॉर्मेशन चाहिए, कौन से वाला आलू खरीदा था, अच्छा ये वाला, टमाटर कौन से वाला खरीदती है, अच्छा सेब ऐसे वाले, इधर आ जा तू, मैंने भी भग दिया, डोनाल्ड ट्रंप की लॉन्डिया है तो क्या हो गया, व्हाट्स रॉन्ग, डोनाल्ड ट्रंप की लॉन्डिया है तो क्या हो गया, है 90 ट्रिलियन इंडियन रुपीज की लोन डिफॉल्टर है, हकानी ढूंढ रहा है इसको, भगोड़ी है पैसा लेके भागी पैसा लेके भागी है पाकिस्तान की मलिका है, अच्छा ये ना मरियम नवाज पता है क्या बोल रही है, एक बार ये को इसने धमकी दे दी वहाँ पे, एक पायलट को, इंटरनेशनल पायलट को, उन सब इनका फड्डा हो गया, उन्होंने धो दिया तभी ऐसे इनको, क्या रे तू जानता नहीं है मैं पाकिस्तान की मलिका हूँ, मैंने कहा मेरी बात करा दी उससे तू ना 2 कौड़ी की ना अकानी की लोन डिफॉल्टर है, पैसा लेके भग गई है, तेरे फूफा की दुकान नहीं है हकानी, हकानी ढूंढ रहा है तेरे को, तुझे अंडरग्राउंड हो गई है ना, हकानी ढूंढ रहा है तेरे को, समझ भाई हकानी ढूंढ रहा है, पैसा लेके भग गई है मरे नवाज एक बार ना हकानी नेटवर्क में मेरा नाम पूछ के देख, बोले देश को जानते हो वो कहेगा बहुत अच्छे से, क्यों कह रहा, इस आसपास के एरिया में ना और मीडिया लाइफ के अंदर एक वही बचा हुआ जिसने मेरा पैसा नहीं लिया हुआ यार इससे हाथ जोड़ लेता हूँ ये मरियम नवाज भाग गई वो ईरान के ना सेनेटोरियम में पैसा लेके, इसके साथ ना ये 80 लड़कियां थी, हाँ लोन लेके भाग गई अकानी का, मैंने 80 की 80 की लोकेशन बता दिया अकानी को, मैंने देखिए वो वहां छुपी हुई है मैंने बताया था वो देख नवाज की लौंडिया हो रही मेरे बारे में बोलेगा तू, कह रहा मंगल बाजार जाता है तू बाजार भी जाता है कभी, डर के मारे तो छुपा रहता है कि अकानी ना देख ले सामान कैसे खरीदा पैसे इधर दे इनको मार मार के ना ठीक कर रखा अकानी ने और असलीम ने मेरी हंसी नहीं रुकती यार, जिस दिन तो मेरे को पता लगा ना इनके बारे में क्या सिचुएशन है, अरे यार मंडल तुझे क्या बताओ, तू बोलने का जा रहा है, मैंने कहा बोलने का जा रहा हूँ मैं, तू जानते भी इनकी हकीकत क्या है, ये क्या मेरी, ये सेलिब्रिटी है, अच्छा ये सेलिब्रिटी है, पाम या चूती है क्या बात पैसा लेके भाग गई है, पैसा लेके भाग गई है ये, हाँ पता है वो पिप्पा विप्पा पता नहीं क्या होता, उसमें जाके चेहरा वेहरा बदल के ना बुढ़िया सी बन गई है एक जगह नहीं तेज रहने दे इतेज, चुप चुप एकदम अबे नहीं बोलने दे ये बुढ़िया सी बन के ना उधर ओ वहाँ
ईरान में कहीं छुपी हुई घूम रही थी, पहाड़ों पर निकल गई, मेरे को बोल रहे थे बकवास बंद कर। मैं हर बार फोटो दिखा दूँ, मरे उन्हें ढूंढ रहे कह रहा कहानी वाले कह रहे इसका ट्विटर हैंडल देखता रहे, फोटो जरूर दिखाएगा इसके। मैं कही ये हम मरे उन्हें बुढ़िया सी बन के अकानी पकड़ के लाया कहानी वाले। ये क्या है ऐसे करके निकाल रही है मेकअप छिलके जैसा, पूरा चेहरे से केले का छिलका नहीं निकलता, पूरा उसमें से निकल के आ रही है। ज्यादा बड़े रही सुबह तुम है वो बतख के बच्चे। वही वाला हूँ वही वाला। डोनाल्ड ट्रम्प कह रहा है इसने बोला कैसे, मुंह से बोला, मुंह से यहाँ से। तेरी लौंडिया जो है अकानी की 90 ट्रिलियन इंडियन रुपीस की लोन डिफॉल्टर है। अकानी ढूंढ रहा है। तालिबानी कह रहा है मंडल तू बीच में माथा में ऐसा ऐसी कर देंगे, पैसा वापस करने दे। क्यों कह रहा अकानी से कॉन्ट्रैक्ट लिया है पैसा वसूलने का, मैंने तो हमसे तो बिड़ रहे पहले। अकानी की टीम अलग जाओ, तालिबानी इधर आओ बेटा, सेपा में पंगे किसने लिए। पता है मंच पे ना, मंच पे भाषण दे रही थी चौड़े में। मेरे घर में ना बच्चे पूछते हैं बाप बाप ना पागल वागल हो गया आज तक, बेटा तुझे नहीं पता मेरी जगह अगर तू होता ना तू सब तोड़ ताड़ के फेंक दे तो तेरी हंसी नहीं रुकती। जो बात मुझे पता है ना मैं जानता हूँ मैं क्या बोल रहा हूँ, तुझे नहीं पता। ये देख रहा है ये कांग्रेस में जो बैठी हुई। मैंने बताया आईबी वालों को, मैंने पता है कौन है प्रियंका वाड्रा कह रहे कौन, मैं कहा इसका छोटे छोटे बाल देख रहा हाँ, मैं कहा इसका मतलब जानता है कह रहा नहीं, मैंने आईएसआई एजेंट है। आईएसआई एजेंट है कह रहे कैसे, मैं आईएसआई प्रेस की पहचान है छोटे बाल मीडिया में। भगने दे प्रियंका वाड्रा को भाई साहब अंडरग्राउंड हो गई। आईबी वाले कह रहे इसकी वीडियो देख कुछ ना कुछ तो इन्फॉर्मेशन मिलेगी, हकीकत है बिल्कुल मिलेगी। तो भैया देखो ऐसा है, तुम्हारी लौंडे तुम्हारे लौंडे तुम्हारी लौंडियाँ हैं, जो मैं नहीं ढूंढ रहा, मुझे कोई मतलब नहीं है, मैं तो आराम से बैठा अपना बीड़ी पी रहा हूँ, सीधी बात है। अकानी ढूंढ रहा है अकानी और असली मारेगा बहुत बता दे रहा हूँ। और वो भी पता है इतना इतना कमीना है ना अल सलीम और अकानी, अल सलीम पता कैसे बैठा हुआ एक जगह पे बैठ गया ना प्लास्टर कर रहा दीवार में। यही बैठा हुआ प्लास्टर कर रहा दीवार में चिनाई कर रहा, पता है क्या कर रहा, कह रहा मरियम नवाज का घर पता लगा। कह रहा मरियम नवाज यही कहीं पैसा नहीं कर पाके नवाज शरीफ, कह रहा नवाज शरीफ का मोटरसाइकिल नंबर यही का है। ओ अलसलीम बैठा उसका भाई नाली के पत्थर हटा के उसमें प्लास्टर लगवा रहा। जितना कलाकार वो है ना अलसलीम इनको ढूंढ रहा, कह रहा बेटा कितने भी कह रहा है कितने वेश बदल ले मैं इनको पकड़ के रहो। अल सलीम का एक भाई है, ये 11 भाई हैं, वैसे तो रिश्तेदारी में 27 भाई हैं, 11 भाई है। वो फल बेचता हुआ जा रहा बड़ी खुंदक में। मैंने उसको देख लिया, मैंने पहचान लिया, मैंने कहा अल सलीम ही। मैंने कहा साहब चाय पियो, पता क्या करा तू पी ले। मैं बाहर ही हंस के लोट पोट हो जाता, मैं भाग के घर में सोफे पे लेट के मैंने कहा ये इनको तो पता नहीं मैं हंस गई रहो। कह रहा नवाज शरीफ यहीं आसपास है ना, कह रहा पकड़ के तो रहूंगा उसे। कह रहा भाग के कहाँ जाएगा। कह रहा यहाँ पे कितने लोन डिफॉल्टर हैं पता लगाया होगा। तो नवाज शरीफ ना थोड़ा सा चेहरा वेरा बदल के और चश्मा लगा के मोटरसाइकिल पे घूम रहा नवाब सा बन के। अल सलीम उससे ही बड़ा कलाकार, सेब बेच रहा रेडी पे। अमान का मालिक था अभी भी है, हैंड ओवर चल रहा है।
सरीफ ढूंढ रहा, सेब बेच रहा, और उसका एक भाई वो नाली नाली साफ कर का पलस्तर लगा रहा। माँ कसम कह रहे बेटा शेर पे सवा शेर है, ये सबके सब एक से एक बक्के का। और अल सलीम की बीवी जो है उसकी तो घर परिवार के वो घरों में जो है ना भाग के काले पैसा का है, इतना तगड़ा सीक्रेट चल रहा है, ऐसी मूवी चल रही। और मैं बैठा बैठा देखता रहा, एक ये गया एक ये गया एक तो भाई ये लोन लेने और लोन देने वाले समझे, हमारा तो कहना सीधा सा है भैया मैंने तो भैया किसी कंपनी से लोन लिया नहीं है और ना मेरी किसी की देनदारी है, मैंने अपनी वीडियोस बनाई है और ये 100% इसमें जो बात कही है वो एकदम एक्यूरेट है। नथिंग इज रॉन्ग इन दिस ऑल वीडियोस, बट द स्टोरी आई एम टेलिंग यू अबाउट अबाउट हकानी एंड अमांस एंड इट इज 101% ट्रू। थैंक यू 101% ट्रू एंड दैट इज द अल सलीम्स कंप्लीट टीम इज बिहाइंड नवाज सलीम। यहाँ जो खेल हो रहा है ना देखना में इतना मजा आता है, इधर से गया नवाज शरीफ आ रहा है, देखा मैं तो नवाज शरीफ है, वहां जाके कुंदन में कह रहा इसको समझा ले अगर दोबारा इसने ऐसा करा ना तो ठीक बात नहीं होगी। नवाज शरीफ कह रहा मैं यार मेरा कुछ पैसा है, मैं पैसा ही लेने आऊ। और सलीम कह रहा है बच के नहीं जा सकता बेटा, कहता और इसकी लौंडिया का ये पूरे और जावरा जासूस जासूसी का जो गेम चल रहा है ना, अल सलीम के बंदे अकानी के बंदे सब लोग रहे, तो जो यहाँ बोनाफाइड मेंबर्स जो रह रहे हैं तो रह ही रहे हैं ठीक है, उस तो वो तो है ही है। बट यस उसमें जो क्या कहते हैं यहाँ पे जो मतलब इंटरनेशनल आ रखे हैं यहाँ पे तो भेष बदल के घूम रहे, आईबी वाले भी कह रहे कहानी क्या चल रही है, अल सलीम कह रहा तुम मत बोलना बीच में तुम मत बोलना बीच में, नवाज शरीफ खड़ा हो बाइक पर, अल सलीम क्या बीच से बाबा डेरी की बात एकदम ऐसे करके मैं खड़ा खड़ा देख रहा, मैं कहा चुप रही अभी ड्रामा दे रही हूँ, नवाज शरीफ में कंधे पर हाथ मारा और जी हाल चाल बाबा डेरी पर मसाले वाले की दुकान के आगे पूछे जरा सब, मैं सच कह रहा हूँ झूठ कह रहा हूँ भाई। अल सलीम ने आकर नवाज शरीफ पकड़ ही लिया, कह रहा करा ये बाइक नंबर किसने दिया, कह रहे ये लड़का ना यहाँ बैठा हुआ है, कह रहा इसने दिया है बाइक नंबर, कह रहा अच्छा फिर ठीक है। अभी अकानी कह रहा, अकानी वाला अकानी कह रहा मेरा भी गेम शुरू होगा, अभी रुक जा एक एक जरा सबका डेटा ले लेने दे, अल सलीम के बाहर करो उसका मैं खेल शुरू हुआ उसके बाद देख मैं क्या करता हूँ मेरे साथ, क्योंकि अल सलीम नेटवर्क में जो है मेल और हकानी नेटवर्क में जो है ना फीमेल्स के लिए लोन होता है, तो उसके बाद जो है मरियम नवाजी की पारी है। भाग भाग आराम से चाय बिस्किट मरियम नवाज ना मरियम नवाज का यहाँ मतलब बिल्डिंग है इनकी, तो मैं जा करके ना वहाँ पे ना इसकी बिल्डिंग के वहीं पे एक दुकान है, मैं वहाँ खड़े होकर ना मैं बीड़ी फूंक रहा ऊपर से पता गाली दे रही इसको, कोई और जगह नहीं मिलती आगे खड़ा यार मैं खड़ा हुआ था, मैंने बिल्डर से बात करी कुछ एक मेरा पैसा आया हुआ है, मैं कुछ नहीं दो एक फ्लैट खरीद लेता हूँ, मैंने कहा यार 4 BHK फ्लैट चाहिए रहने के लिए फुली फर्निश, मैं वहाँ बिल्डर का इंतजार कर रहा था ठीक है, वहाँ पे जो है फील्डिंग लग गई, अकानी के बंदे दूर से देख के कह रहे जहाँ खड़ा है ना मरियम नवाज वही होगी, ये भी उसके पीछे पड़ा, उसने भी पैसा लेना है। मैं नहीं करता किसी का पीछा पीछा ऐसे, देना होगा दे देगी पैसे, इतना कौन दिमाग लगाता है। बहुत बहुत धन्यवाद, मेरा नाम है हितेश मंडल, अब तक के जो वीडियोज ऑक्शन में गई है अगर आपको लगता है आपका पैसा बनता है फिर ऑक्शन से आप पैसा दे सकते हो, आप अपनी एजेंसी को बोल दीजिए आपको पैसा वहाँ से मिल जाएगा, मुझे तंग करने की ज़रूरत नहीं है, साफ सीधी बात है ठीक है जी। बहुत बहुत धन्यवाद, और जो फोटोग्राफ्स जिनकी भी लग रही हैं वहाँ पे कुछ नहीं है, हर एक फोटोग्राफ्स के पीछे इन्वेस्टिगेशन है इंटरपोल की है, सबको मालूम है, मैं इंटरपोल ऑफिसर 946 की हूँ। बहुत बहुत धन्यवाद।